तो इसकी कंजन मालूम करने के लिए ये स्मार्ट सॉकेट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ये स्मार्ट सॉकेट डायरेक्ट यूपीएस में लगा दिया, यहाँ देख सकते हैं ये मेरा यूपीएस है। ठीक है, अभी आपको इसकी रीडिंग दिखा देता हूँ। यहाँ देख सकते हैं एम्पेयर 1.02 एम्पेयर और 169 वाट। ठीक है, और 50 हर्ट्ज़। उसके बाद 216 वोल्टेज इधर से आ रहे हैं। ठीक है, अभी आपको अंदाज़ा मैं लगा लेता हूँ। ये देखते हैं 168 वाट, यानी कि ये बल्ब देख सकते हैं ये 100 वाट का है। तो इसी तरह आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये 100 है तो ये 160 वाट है। ठीक है, इन्वर्टर फ्रिज कोई भी अगर आपको बताए ना, आप इसको अंदाज़ा बता सकते हैं कि 170 या 180 तक आपका जो ना कंजप्शन हो जाएगी। और ये ऊपर देख सकते हैं 5.3 किलो वाट यूनिट, यानी कि सुबह से मैं चला रहा हूँ। ठीक है, सुबह से मैं चला रहा हूँ तो इसने, बल्कि ये 3-4 दिन से ये ना रीसेट मैंने नहीं किया अभी तक। ये 3-4 दिन से मैं चला रहा हूँ तो 5.3 किलो वाट यानी कि 5.3 यूनिट इसने कंज्यूम की है।